हेलो एवरीवन। कई बार ओपीडी में पेरेंट्स मुझसे ये क्वेश्चन करते हैं कि डॉक्टर प्राची, मेरे बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम हो रहा है और बच्चा दही खाने की मुझसे जिद कर रहा है। तो क्या मैं बच्चे को दही खिला सकती हूँ? क्या दही खाने से बच्चे का जुकाम बढ़ तो नहीं जाएगा? पेरेंट्स, सबसे पहले तो आपका यह जानना बहुत जरूरी है कि सर्दी खांसी जुकाम, जिसको हम लोग फ्लू कहते हैं या रेस्पिरेटरी इलनेस कहते हैं, ये एक वायरल इन्फेक्शन होता है या फिर ये उन बच्चों को होता है जिनको एलर्जीज होती हैं। दही खाने से बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम नहीं होता है। दही में बहुत सारे प्रोबायोटिक्स होते हैं। प्रोबायोटिक्स का मतलब है हेल्दी बैक्टीरिया, जो बच्चे की इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं, और जब बच्चे की इम्यूनिटी बढ़ती है तो बच्चे में रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस का रेट कम होता है। तो आप आराम से अपने बच्चे को दही खिला सकते हैं। बस इस बात का ध्यान रखना है कि ठंडा दही बच्चे को नहीं देना है, फ्रिज से निकला हुआ दही को कोशिश करनी है कि दोपहर के समय दें और कम क्वांटिटी में दें। थैंक यू।